आज ही डाउटनेट ऐप डाउनलोड करें। डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। डाउनलोड नाउ। हाय फ्रेंड्स, तो यहाँ क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है? यहाँ क्वेश्चन में आपका दिया हुआ है अ गैस इज इवॉल्व्ड व्हेन डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड रिएक्ट्स विद जिंक ग्रैनुअल्स। इट गिव अ पॉप साउंड व्हेन लिट मैच स्टिक इज इंट्रोड्यूस नियर इट। आइडेंटिफाई द गैस। ठीक है, तो यहाँ पे आप समझिएगा इस चीज़ को ध्यान से। देखिए यहाँ पे आपका क्या दिया हुआ है, पहले इसको समझिए। यहाँ दिया हुआ है आपका डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड और साथ में आपका क्या दिया हुआ है? जिंक ग्रैनुअल्स। तो यहाँ पे हम आपका लिख दिए, ये हो गया आपका जिंक ग्रैनुअल्स। ठीक है, साथ में आपका क्या हो गया? डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड यानी H2SO4। और डाइल्यूट है तो एक्वास फॉर्म हो गया, तो ये आपका क्या हो गया? ये है आपका डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड। सल्फ्यूरिक एसिड। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे प्रोडक्ट आपका क्या बनेगा? ये प्रोडक्ट बनेगा आपका ZnSO4 प्लस H2। तो ZnSO4 ये आपका क्या हो गया? जिंक सल्फेट। जिंक सल्फेट। ठीक है, और साथ में आपका क्या बनेगा? हाइड्रोजन गैस। ये H2 जो बना है, यहाँ समझिएगा, यहाँ पे हम आपका बता रहे हैं H2। ये जो H2 बना, ये आपका क्या है? हाइड्रोजन गैस। हाइड्रोजन गैस। ठीक है, यहाँ समझिएगा, ये आपका हाइड्रोजन गैस हो गया। तो देखिए अब इसने क्या बोला है कि आप ये जब हम बर्निंग मैच स्टिक को, मतलब जो ये जो जिस टेस्ट ट्यूब से जो गैस निकल रहा था उसके नज़दीक हम लाते हैं तो हमें पॉप साउंड सुनाई देता है। ठीक है, तो वो जो हाइड्रोजन गैस जो होता है बर्न करता है कैसे? पॉप साउंड के साथ। ठीक है, ये हाइड्रोजन गैस का कैरेक्टरिस्टिक है। तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे? देखिए हाइड्रोजन गैस जो है ये आपका बर्न करता है, बर्न्स विथ अ पॉप साउंड। पॉप साउंड के साथ। ठीक है, ये कैरेक्टरिस्टिक है हाइड्रोजन का। ठीक है, ये हो गया आपका पॉप साउंड। हाइड्रोजन गैस बर्न होता है। ठीक है, तो देखिए अब हम यहाँ पे देखते हैं, यहाँ समझिएगा। तो अब हम ऑप्शन देखते हैं, तो देखिए कौन सा ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे। तो पहला है नाइट्रोजन, ये तो गलत हो गया। दूसरा हाइड्रोजन करेक्ट, तीसरा ऑक्सीजन गलत हो गया, कार्बन डाइऑक्साइड गलत हो गया। तो आपका करेक्ट ऑप्शन कौन सा है? ऑप्शन सेकंड, हाइड्रोजन। क्लास 6 से 12 से लेके नीट, IIT, JEE मेंस और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें डाउटनेट ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स 8400 400 400 पर।